क्या आपके भी एसी में डीएफ एरर आ रहा है? अगर हाँ तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। पहले ये जान लेते हैं कि डीएफ एरर होता क्या है और ये आता क्यों है। डीएफ एरर एक डिफ्रॉस्ट एरर है जो हीट और कोल्ड एसीज में आता है। डीएफ एरर आने पर आउटडोर फैन बंद हो जाता है और इंडोर गर्म हवा देना बंद कर देता है। और ये एरर आपको खासकर विंटर सीजन में देखने को मिलता है। जब आप अपना एसी हीट मोड पर चलाते हैं तब आउटडोर यूनिट पर बर्फ जम जाती है, जिस वजह से ये एरर डिस्प्ले पर ब्लिंक होने लगता है। और इसी तरह के ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए जुड़े रहे ईबग इंडिया से।